Discussion again. So, good evening, everyone. I'm starting with this discussion yet again. Now that SEBI notification details have been released, I want to start with and complete a crash course because I feel that a targeted approach towards the examination is lacking, and at the same time, it's required. It's high time that we have a targeted approach towards the examination where we study exactly what is required from the examination point of view, nothing more, nothing less, a no-nonsense course where in the next 70 days, I plan to teach you all the six subjects one by one. I will be taking you through the crash course here. What exactly will I be doing? Who other than me will be teaching you for this examination? Okay, so what exactly are we going to do? Let's have a look at that. एक बार मैं आपको डिटेल्स में कोर्स की तरफ लेके चलता हूँ. सो दिस इज द कोर्स. इट हैज बीन लॉन्च फॉर 4,999, 5,000 इन शॉर्ट. देयर इज गोइंग टू बी नो डिस्काउंट, नथिंग ऑफ दैट सॉर्ट एट ऑल. ऑल दोज आर गिमिक्स, नॉट रिक्वायर्ड. आई डोंट वॉन्ट टू प्राइस इट एट 10,000 एंड देन गिव इट टू यू एट 4,5,000. इट्स एज सिंपल एज दैट. ओके, नाउ वॉट एग्जैक्टली विल यू बी एबल टू गेट इन दिस कोर्स एंड हाउ डू आई प्लान टू कवर दिस कोर्स, एक बार मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ. ओके, सो आई विल बी टेकिंग अप थ्री सब्जेक्ट्स ऑफ पेपर टू, एंड मनीष सर सॉरी हरनीत सर विल बी टेकिंग द रिमेनिंग थ्री सब्जेक्ट्स ऑफ पेपर टू. सो आई विल बी टेकिंग अप द थ्री सब्जेक्ट्स, नेमली कंपनीज एक्ट नंबर वन, फाइनेंस नंबर टू एंड मैनेजमेंट नंबर थ्री. And Harneet sir will be taking the remaining three subjects of paper two, that is accounting, costing, and economics. He has been a UPSC expert for the past 3 years in these subjects only. So he will be able to pick up these subjects and teach you wonderfully in a very short span of time. Okay, number one. Number two, I will be taking a class of 2 hours every day for the next 60 days in order to cover the three subjects. Harneet sir will be taking again a class of 2 hours every day for the next 60 days. We'll try and cover all these six subjects in the next 60 days, within the next 60 days. I will take a class of 2 hours. Harneet sir will take a class of 2 hours, and you will be required to study yourself for at least a minimum of 2 hours every day. This makes it about 6 hours every day. इतना टाइम आपको देना पड़ेगा. I will also be picking up English descriptive for paper phase 2, wherein I will teach you how to write essay précis and reading comprehension. I will also provide you sample essays that can be asked in SEBI 2024 examination along with their sample answers. Okay, we will do a previous year paper analysis as we start with the course because that is the best way to understand the need of the examination. Okay, I will pick up one subject at a time. I will not want to teach you everything, number one, and I would not want you to study everything, number two. So I will pick up one subject at a time. We'll take around 10 days and finish up the entire subject. Similarly, Harneet sir will be picking up one subject at a time. He will also take around 10 days and finish up the entire subject. That is going to be our modus operandi, our agenda, our sequencing of प्रिपरेशन फॉर दिस एग्जामिनेशन. ओके, फेज वन के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस, अवर जनरल अवेयरनेस, वो सब रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको मिलेगा. जनरल अवेयरनेस में रेगुलरली पढ़ाता भी रहता हूँ, उसका रिविजन मैं करवाऊंगा आपको. आई विल बी टेकिंग यू थ्रू द रिविजन ऑफ जनरल अवेयरनेस, दैट विल बी लाइव. ओके, मॉक्स में मैं आपको क्या क्या दूंगा, बिकॉज प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो मॉक्स में 10 मॉक्स ऑफ फेज वन पेपर वन, 10 मॉक्स ऑफ फेज वन पेपर टू, सिमिलरली 10 मॉक्स ऑफ फेज टू पेपर वन एंड 10 मॉक्स ऑफ फेज टू पेपर टू. ओके, ये जो क्रैश कोर्स था, आई हैड ऑलरेडी प्लान्ड दिस इन एडवांस. आई वॉज वेटिंग फॉर द नोटिफिकेशन, क्योंकि नोटिफिकेशन से पहले ये सब करने का कोई पॉइंट नहीं है. नो बडी, स्टूडेंट्स वर नॉट इंटरेस्टेड. एक क्रैश कोर्स या फिर एक लाइव क्लासेस स्टार्ट की थी जनवरी में, बट स्टूडेंट्स वर नॉट इंटरेस्टेड एंड आई डोंट ब्लेम देम बिकॉज सेबी वॉज ऑल्सो नॉट गिविंग एनी इन्फॉर्मेशन इन एडवांस. तो जरूरत नहीं लगती है कि हम पढ़ें जब तक कि सेबी क्लैरिफाई करता है कब एग्जाम होगा. बट नाउ इज द राइट टाइम कि आप इस कम समय में, और अगर मैं 2 घंटे पढ़ा रहा हूँ डेली बेसिस पे, तो मुझे उसके लिए कम से कम 4 घंटे पढ़ना पड़ेगा, तभी मैं आपको 2 घंटे पढ़ा पाऊंगा. तो मैं 6 घंटे डेली खाली आपके लिए काम करने वाला हूँ.
Similarly, if Harneet sir is teaching you 2 hours every day, he will have to study 4-5 hours every day. तो वो 6 घंटे आपको दे रहे हैं डेडिकेटेडली. तो ऐसा नहीं है दैट वेन यू नो पुलिंग इट ऑफ आउट ऑफ थिन एयर. वी आर गोइंग टू बी स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम ऑन प्रिपेयरिंग दिस फॉर यू एंड फॉर टीचिंग इट टू यू इन द बेस्ट वे पॉसिबल. ट्राई एंड यूज दिस कोर्स वाइजली. इफ यू फील दैट यू कैन डू इट इन द नेक्स्ट 2 मंथ्स ओनली देन यूज द कोर्स. अगर तुम्हें लगता है कि ये गिमिक है या फिर मैं तो करना ही नहीं चाहता या फिर इससे कुछ नहीं होगा, देन यू वेलकम नॉट टू यूज दिस कोर्स. आई वुड नॉट रिकमेंड स्टूडेंट्स हु डाउट द कोर्स टू बी इन्वॉल्व इन द कोर्स एज वेल. ओके, और क्या क्या होगा इस कोर्स में? देखो ये सारी चीजें मैंने डाल दी है. फेज वन का करेंट अफेयर्स एंड करेंट अफेयर्स क्विज, ई बुक्स फेज वन फेज टू की, जो भी सेबी की लेटेस्ट ई बुक है वो भी डाल दी है. पास्ट ईयर पेपर्स आरबीआई सेबी नाबार्ड के ऑलरेडी डले हुए हैं, बट पास्ट ईयर पेपर एनालिसिस मैं फिर से करूंगा. दैट इज वेयर वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद. ओके, इंग्लिश एंड वर्बल एबिलिटी, इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव वर्बल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड पेपर टू लाइव. दिस इज गोइंग टू बी द कोर ऑफ द एंटायर कोर्स, पेपर टू लाइव. इसके अंदर अभी 0 लेसन है. वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम 18th मंडे, मंडे से स्टार्ट करेंगे और मंडे ऑनवर्ड्स हम लोग अगले 60 दिन के लिए आपको पढ़ा के कोर्स को खत्म करके वील ट्राई एंड टीच यू इनफ, जस्ट इनफ, सो दैट यू कैन क्लियर द एग्जामिनेशन. दैट इज द ऑब्जेक्ट. ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे, कम नहीं पढ़ाएंगे, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे. वील मेक श्योर दैट इट्स अ टारगेटेड कोर्स. वील मेक श्योर दैट इट्स गोइंग टू हेल्प यू क्लियर द एग्जामिनेशन. दैट्स ऑल. ओके, नथिंग मोर नथिंग लेस. ओके, लॉट ऑफ स्टूडेंट्स माइट हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस एंड आई वुड रिकमेंड कि बहुत सारे जो क्वेश्चन है एलिजिबिलिटी को लेके और सारी चीजों को लेके उस पर बहुत ज्यादा फोकस ना करें अभी के लिए. लेट्स वेट फॉर द नोटिफिकेशन. एग्जाम डेट्स, वंडरफुल क्वेश्चन. 13 अप्रैल को अगर हमारा नोटिफिकेशन आता है, मिनिमम 40 डेज चाहिए होते हैं. सो आई एम एक्सपेक्टिंग कि मे एंड 30th मे के आसपास या फिर जून 15 से पहले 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 फेज वन हो जाएगा. तो मैं 30th में लेके चल रहा हूँ, 30th में, 31st में. 30th में को फेज वन होता है तो 30th जून को फेज टू हो सकता है. सो दोज आर द डेट्स दैट आर इन माय माइंड. उसके आसपास कहीं ना कहीं डेट्स निकल के आएंगी. सेबी एंड आरबीआई आर गोइंग टू बी वेरी क्लोज टू ईच अदर दिस टाइम. जैसे 30th मे को फेज वन होता है, आरबीआई का चांसेस है 15th जून को होगा फेज वन. सो दे आर गोइंग टू बी हेल्ड क्लोज टू ईच अदर. सो बी प्रिपेयर्ड इन एडवांस. दोनों की तैयारी साथ में करें, अच्छे से करें. Then only you will have a good chance to clear the examination. And बहुत सारे sync points हैं RBI से भी दोनों exams में, तो दोनों की साथ में तैयारी करें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना. These are going to be the expected dates according to me. उसके आसपास exam होना मेरे हिसाब से चाहिए, ठीक है ना. और कोई doubt है तो please बताइए, otherwise we will close the session and then we will start with the crash course from 18th onwards. 18th से हरनीत सर के थ्रू हम लोग क्रैश कोर्स स्टार्ट करेंगे और उसके साथ साथ आई विल ऑल्सो पिकअप द क्रैश कोर्स और हम एक एक करके आपको सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे. टाइम टेबल मैं आपको शॉर्टली दूंगा जिसमें मैं डिटेल में बताऊंगा, बिकॉज द टाइम टेबल इज गोइंग टू टेक सम टाइम फॉर अस टू प्रिपेयर कि हम किस तरह से 60 दिन में आपको कवर करके देंगे सारी चीजें. ये पक्का क्लियर है कि 60 डेज में पूरा क्लियर कवर करेंगे. 20 आवर्स पर सब्जेक्ट, दैट इज द टारगेट. कि 20 घंटे मैं दूंगा, उसके आगे 20 घंटे आपको देने होंगे एटलीस्ट उस सब्जेक्ट को फिर से पढ़ने के लिए. तो आप आराम से कर सकते हो तैयारी भी और एग्जाम क्लियर, ठीक है ना. कैन बोथ एग्जाम्स बी हैंडल टुगेदर? दैट्स अ वंडरफुल क्वेश्चन. येस, बोथ एग्जाम्स कैन बी हैंडल टुगेदर, वाई नॉट. अब आप एक्सपेक्ट करोगे कि मैं अभी डब्बा गोल है एंड देन आई कैन कम इन नाउ एंड क्लियर द एग्जामिनेशन. That will be a uphill task. और ये देखो मैंने क्लियरली लिखा है, there is no denying the fact. तो यहाँ पे बहुत क्लियरली लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ. सेबी एग्जामिनेशन इज गोइंग टू बी हेल्ड इन मे और जून 2024. वी हैव 2 months टू प्रिपेयर एंड क्रैक दिस एग्जाम. आई विल नॉट गिव यू एनी फॉल्स होप. ऑनेस्टली इट्स अ लॉन्ग शॉट फॉर स्टूडेंट स्टार्टिंग नाउ, बट इट इज पॉसिबल टू मेक इट पॉसिबल बोथ फॉर स्टूडेंट स्टार्टिंग नाउ एंड फॉर वंस विलिंग ऑन रिवाइजिंग देयर सब्जेक्ट्स. आई एम लॉन्चिंग अ कंप्लीट लाइव क्रैश कोर्स. तो हम दो लोग हैंडल करेंगे इस पूरे क्रैश कोर्स को. एंड येस, इट इज गोइंग टू बी एन अपहिल टास्क, बट इट इज पॉसिबल. ओके, गारंटी किसी भी चीज की नहीं है दुनिया में, बट द ऑब्जेक्टिव इज, मेरा ऑब्जेक्टिव है रिजल्ट निकालना, मेरा ऑब्जेक्टिव है
कि मैं आपको 2 महीने में अपना फुल दे सकूं, जिससे कि आप मेरे को रिजल्ट लाके दे सकूं। दैट इज माय ऑब्जेक्टिव, ठीक है ना। ये क्लियर ऑब्जेक्टिव से मैं पढ़ाना शुरू करूंगा, हरनीत सर पढ़ाना शुरू करेंगे, एंड इफ यू आर एबल टू होल्ड माई हैंड एंड कंटिन्यू फॉर द नेक्स्ट 2 मंथ्स, देन आई कैन से दिस दैट योर प्रोबेबिलिटी एंड चांसेस ऑफ क्लियरिंग दिस एग्जामिनेशन विल बी मैक्सिमाइज। दैट इज वॉट आई कैन क्लेम। आई कैन नॉट गिव यू एनी गारंटी, बट हम अपना 100% दे सकते हैं, वो हमारे हाथ में है। दैट इज वॉट इज इन आवर हैंड्स, दैट इज वॉट वी कैन डू, दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू डू। ओके, चलिए लेट्स क्लोज द सेशन। ऑल द बेस्ट, टेक केयर, हैव अ गुड नाइट, आराम से सो, डोंट वरी टू मच अबाउट द एग्जामिनेशन राइट नाउ। वी विल क्रिएट अ प्रॉपर प्लान फॉर यू गाइज, पास्ट ईयर पेपर्स के थ्रू स्टार्ट करेंगे, और फिर 60 दिन के अंदर अंदर पूरा पेपर 2, जिसके बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन होने वाला है, उसको अच्छे से कवर करेंगे। ऑल द बेस्ट, टेक केयर, बाय बाय।